बच्चों ये देखो, ये है रोबोट। अगर तुम में से किसी ने होमवर्क नहीं बनाया है तो ये स्कैन करके बता देगा कि किसने होमवर्क नहीं बनाया है। इसने होमवर्क नहीं बनाया है। अब रे चोट्टा, अब तो तुम पकड़ा गया। ये बता होमवर्क काहे ने बनाया? का है जो होमवर्क बना के आया वो प्रधानमंत्री बन गए का? अरे चोट्टा, जो पूछा वो बताओ। वो कान मास्टर जी, कल मेरी दादी बेटा ये रोबोट बहुत स्मार्ट है। अगर तुम झूठ भी बोलोगे ना तो ये पकड़ लेगा। अच्छा मास्टर जी, आपका रोबोट इतना स्मार्ट है तो हमें सवाल पूछे? हाँ पूछो। अच्छा ये बताओ, 2 और 2 कितना होता है? 4। देख लिया मास्टर जी, आपका रोबोट कितना स्मार्ट है। 2 और 2 22 होता है।